ये कविता प्रेम रस है, लेकिन दो पक्ष की कविता है। मैंने लिखी है तो दोनों पक्ष लिखे हैं। एक में अगर आपको कोई पसंद आता है तो आपने उसकी तारीफ में कुछ लिखा है। दूसरा पक्ष ये है कि एक लड़के का भी स्वाभिमान होता है। कल्पनाओं की कविता है, वास्तविकता की नहीं है, लेकिन आप सब कितना रिलेट कर सकते हो वो आप जानो। ध्यान मांगता हूँ आपका, सुनना। आभरण में तुम ही हो मोती की माला, सुरधनु के रंग सातों भी तुम ही हो। कौमुदी पाती है आभा भी तुम ही से, और दिनकर की प्रभा भी बस तुम ही हो। तुम ही हो निकुंज में खिलती मुकुल सी, तुमसे ही बसंत लहलहा रही है। तुमको देख कर हुए मदहोश बादल, और घटा झमझम बरसती जा रही है, और घटा झमझम बरसती जा रही है। तुमको सोचा और लिखा, तुमको सोचा और लिखा तो शब्द महके, स्याही भी मानो गीत कोई गा रही है। ये शब्द बनकर आरसी मेरे हृदय की, पन्नों पर तेरे प्रतिबिंब को दर्शा रही है। पन्नों पर तेरे प्रतिबिंब को दर्शा रही है। हो तुम अनुपम, तुम अनोखी, तुम मधु हो, तुम सुधा हो। हैं यूँ तो कईयों श्रेष्ठ जग में, किंतु तुम सबसे जुदा हो। वल्लभा का मतलब होता है प्रियसी, यानी गर्लफ्रेंड आपकी भाषा में। किंतु तुम सबसे जुदा हो, तुम वल्लभा ना हो मेरी, तुम वल्लभा ना हो मेरी, यही मेरा प्रारब्ध है। फिर भी तुम्हें हूँ लिख रहा, ये देखकर सब स्तब्ध हैं। हर शब्द में तुमको लिखा है, हर शब्द में तुमको लिखा है, ना किसी और को इंगित यानी इशारा। हर शब्द में तुमको लिखा है, ना किसी और को इंगित किया है। हर शब्द के हर अर्थ में केवल तुम्हें चिन्हित किया है। दूसरा पक्ष है स्वाभिमान का। सुनना कि तेरी सहमति असहमति का मान करना जानता हूँ, तेरे मान स्वाभिमान का सम्मान करना जानता हूँ। मैं जानता हूँ प्रेम है ये, थोपा ये जा सकता नहीं, इसलिए हर पक्ष और हर पहलू का मैं ध्यान करना जानता हूँ। किंतु जितना तुझे मैं मानता हूँ, उतना ही स्वयं को पहचानता हूँ। मैं अपने भी स्वाभिमान पर अभिमान करना जानता हूँ। तेरी स्वीकृति अस्वीकृति का तुझको पूर्णतः अधिकार है, पर गिड़गिड़ाकर प्रेम पाना ना हरगिज़ मुझे स्वीकार है। यदि प्रेम हो तो पूर्ण हो, परिपूर्ण हो, संपूर्ण हो। यदि भीख में मिले प्रेम तो फिर प्रेम पर धिक्कार है। दूसरी कविता है जिसका शीर्षक है अधूरा। ध्यान मांगता हूँ, सुनिएगा, तालियां आपकी इच्छा है। गई है निकल या अब भी दिल में बसी है, गई है निकल या अब भी दिल में बसी है। ना जुदा है ना संग है, ये क्या बेबसी है। बात हो तो खुशी हो, ना हो तो दुखी हो। ये मन बावला है, भटकता ही रहता है यादों में उसकी। कभी हाथ थामे कभी बाँह जकड़े, ख्यालों में उसके ये ढूंढे खुशी को। वो मध्यम सी रातें, वो तकिया, वो चादर। मेरा प्रेम ऐसा मानो गागर में सागर। बस इतना ही लिखा, बस इतना ही लिखा, ना किया इसको पूरा। ये कविता भी अधूरी, वो किस्सा भी अधूरा। तीसरी कविता है मेरी, एक कलमकार से उसकी प्रेयसी उसकी गर्लफ्रेंड क्या कहती है और रिप्लाई में उसका कलमकार क्या कहता है। ध्यान मांगता हूँ, थोड़ी नाजुक कविता है, ये समझना। पहले में लड़की कह रही है, दूसरे में कलमकार जवाब दे रहा है। कलमकार में मैंने अपने आप को रखा है, सब कुछ कल्पनाओं का खेल है यहाँ। तो सुनिएगा कि वो बोली तुम कलमकार हो, वो बोली तुम कलमकार हो, तो मेरे बारे में कुछ खास लिख दो। चाहते मुझको हो कितना, सारे वो एहसास लिख दो। हरदम रहोगे साथ मेरे, स्याही से वो विश्वास लिख दो। हो साथ तेरा और हो मेघा, हो साथ तेरा और हो मेघा, ऐसी कोई बरसात लिख दो। जब भी गिरूँ मैं थाम लो तुम खुद को मेरे पास लिख दो। मैंने कहा लिखना ही है तो तुझको अपने हृदय की आस लिख दूँ। हर एक आहट सुगबुगाहट और सभी जज्बात लिख दूँ तुझे सागर की मोती या तारों भरा आकाश लिख दूँ। लिख कर मैं स्वयं को अंधेरा
तुझे पूर्णिमा की रात लिखता हूँ। दो कविताएं हैं, छोटी छोटी सी हैं, बस खत्म है। एक अलग पक्ष से कविता लिखी हुई है ये, सुनिएगा। ये मिलने आती थी कभी वो सूट सलवार और बिंदी में, अंग्रेजी बोलने वाली लड़की बात किया करती थी मुझसे हिंदी में, पर बदलते वक्त संग हालात बदल गए, वो जज्बात बदल गए, बेबस दिल नम आँखें और कुछ यादें शेष हैं। बेबस दिल नम आँखें और कुछ यादें शेष हैं, बाकी उस कहानी का हर पहलू अब अवशेष है कि जिसने कहा था मेरा सर्वस्व तुम पर अर्पित है, जिसने कहा था मेरा सर्वस्व तुम पर अर्पित है, अब उसके ये शब्द किसी और को समर्पित है। लास्ट कविता है, तुम जो टकराई सुमन, सुमन यानी फूल। ये लिटरेचर वाले हैं भाई, शुद्ध शुद्ध हिंदी लिखते हैं, आधी समझ में आएगी आधी नहीं आएगी। नवरत का मतलब होता है तारे, सुधाकर का मतलब होता है चांद, और इसमें एक शब्द आ रहा है आपका सारंग का मतलब होता है मोर, इंदु का मतलब होता है चांद। 2 बार मैंने चांद डाला है, दोनों के अलग अलग अर्थ। तुम जो टकराई सुमन से, साख दंग थे मचल कर, ओस की बूंदे सभी चल दी तेरे ही संग पिघल कर, नैना तेरे नवरत हों जैसे, नैना तेरे नवरत हों जैसे, अधरों पर जैसे हो सुधाकर, सारंग थे हर्षित सभी देखा जो तूने मुस्कुराकर, तुम जो आई बाग में हो संग सुनहरे रंग लाई, देख चंचलता को तेरी कलियां ये सारी खिलखिलाई, काली घटा के बादलों में तुम इंदु के जैसी जगमगाई, तुम जो आई हो मिलन को संग मलयज की सुगंध लाई। मलयज यानी चंदन। प्रणाम।